हेलो गाइस, वेलकम टू लक्ष्मीज फूड वर्ल्ड। आज मैं जिंजर कैंडी बनाने जा रही हूँ, यानी अदरक की गोली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस समय सर्दियाँ शुरू हो गई हैं। सर्दियों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसे बनाएंगे कैसे, आइए आप देख लें। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम अदरक ली है। अदरक आप कोशिश करिएगा कि सूखी वाली लीजिएगा, और इसे हम कंडी यानी जिसे कि उपले कहते हैं, उसमें रखकर इसे हम भून लेंगे। तो जो भून लेंगे उसके बाद आप बनाएंगे कैंडी, तो बहुत ही अच्छी बनेगी और स्वादिष्ट भी रहेगी, साथ में सेहत के लिए फायदेमंद भी रहेगी। तो इस तरह से कंडी से हम ढक देंगे और थोड़ी देर के बाद फिर उलट देंगे, जिससे कि अदरक अच्छे से पक जाए। इस कैंडी को खाने से सर्दी जुकाम में तो बहुत ही फायदा होता है। अदरक अच्छे से पक गई है, अब इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 1.5 चम्मच जीरा, 1.5 चम्मच अजवाइन और 1.5 चम्मच सौंफ लिया है। इनको हम अच्छा सा खुशबू आने तक भून लेंगे। अच्छे से मैंने इसे भून लिया है। अब ठंडा हो जाए तो इसे हम पीस लेंगे। अदरक के तो इतने फायदे हैं कि पूछिए मत। और 1 चम्मच काली मिर्च के दाने, अगर वैसे आप क्वांटिटी में देखें तो ये 20 से 25 दाने हैं, 15 भी ले सकती हैं। अदरक अच्छे से आप ठंडी हो गई है, इसे हम अच्छे से झाड़ देंगे। झाड़ने के बाद इसको हम चाकू से खुरच लेंगे कि इसका छिलका निकल जाए। अदरक का सेवन करने से बदहजमी दूर होती है, कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होता है और शुगर लेवल को भी ये कम करता है। डायबिटीज के पेशेंट के लिए तो बहुत ही फायदेमंद है। इस तरीके से पहले ऊपर का छिलका हम खुरच के निकाल देंगे। आप देख सकते हैं कि छिलका मैंने पूरा निकाल लिया है। अब अदरक को किसी कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे कि इसके ऊपर जो भी कालिख लगी है वो हट जाए। अब चलिए छोटे छोटे टुकड़े करेंगे। नहीं, पहले चलिए इसे मसाला रोस्ट कर लेते हैं। कच्चा अदरक खाने से हार्ट के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। आप देख सकते हैं कि इसका मैंने पाउडर बना लिया है। अब चलिए इसी में अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके उसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी न डालिएगा। अदरक की तासीर बहुत गर्म होती है, तो इसलिए ठंडियों में तो अदरक को आप किसी भी रूप में ले सकते हैं, चाय में ले सकते हैं या कैंडी बना कर ले सकते हैं या सब्जी में डालकर। और ये लीजिए, अदरक का पेस्ट बन चुका है। अब 2 चम्मच देसी घी लेंगे और फिर थोड़ा सा अदरक हम भून लेंगे। आप इसे अदरक को कच्चा ही कस करके भी कैंडी बना सकते हैं, लेकिन भुनी अदरक की कैंडी सेहत के लिए भी फायदेमंद है और इसका स्वाद भी बढ़ जाता है। अब मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी कि 250 ग्राम अदरक में आप 500 ग्राम गुड़ डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं 300 ग्राम गुड़ ले रही हूँ। इसे अच्छे से मेल्ट करेंगे। 1 चम्मच हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे और 1 चम्मच काला नमक डालेंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से मेल्ट होने देंगे। पानी बिल्कुल भी ना डालिएगा। सर्दियों के लिए कैंडी रामबाण है। इसको आप सोते समय एक कैंडी खा लीजिए और फिर आप देखिए कि बिल्कुल भी आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा, खांसी नहीं आएगी। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसे लो फ्लेम पर हम थोड़ी देर तक रख देंगे कि ये गाढ़ा हो जाए। अब जो मसाला मैंने पीसा था उसे मिला देंगे और मिक्स कर देंगे।
अदरक खाने से कई बीमारियों से बचाव भी होता है, आप ये जान लीजिए। अब इसी तरह थोड़ा सा इसे थिक होने देंगे। सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं और आप देख सकते हैं कि पेस्ट थिक होना शुरू हो गया है। और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसकी गोलियां बना लेंगे। पूरी तरह से आप देख सकते हैं कि ठंडा हो गया है। अब चलिए इसकी गोलियां बनाते हैं। इस प्रकार से आप गोलियां बना लीजिएगा और गोली बनाने के बाद इसी तरीके से आप रोज एक गोली खाइए, फिर देखिए। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैंने इस पर सूखा अदरक यानी जिंजर पाउडर लगा दिया, जिससे कि गोलियाँ चिपके नहीं। आप ऐसे भी रख सकते, लेकिन ऐसे गोलियाँ चिपक जाएंगी, तो इसलिए जिंजर पाउडर लगा देंगे तो सारी गोलियाँ अलग रहेंगी और आप इसे एक कंटेनर में भर कर रख दें। सुबह शाम जब भी आपका मन करे इसे एक गोली ज़रूर खा लें। फिर आप देखिए कि सर्दियों के बचाव के लिए कितनी सेहतमंद और फ़ायदेमंद गोलियां हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये छोटी सी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी हर रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और जल्दी पहुँचे। और कितनी सॉफ्ट है ये मैं आपको एक तोड़ कर दिखा रही हूँ कि बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। तो इसे आप पूरी सर्दियों में खाइए और अपनी सेहत को स्वस्थ रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।